Today we will learn about the long sound of vowel O with phonic sound. So let's know. Double O-N. Oon. Oon. Moon. Oon. Noon. S. Oon. Soon. B. Oon. Boon. Th. Oon. Toon. Sp. Oon. Spoon. एस एंड पी लेटर्स जो हैं इनका साउंड होता है स्प। ब्लेंडिंग लेटर्स हैं ये, मैं लास्ट वीडियो में भी आपको बता चुकी हूँ। डबल ओ एल ऊल, स्ट ऊल, स्टूल। एस एंड टी का जो साउंड होता है वो होता है स्ट। ये भी हमारे ब्लेंडिंग लेटर्स हैं। प ऊल, पूल।